तो दोस्तों क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब मज़े में होंगे। टेक ऋषि चैनल के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज लेके आया हूँ मैं एक नया वीडियो जिसमें हम बात करेंगे एक 10 कीलेस मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। तो दोस्तों अगर आप एक कॉम्पैक्ट वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड की तलाश में हैं तो दोस्तों बस यही है वो कीबोर्ड जो कि हमें मिल जाता है पोर्ट्रॉनिक्स ब्रांड की तरफ से, जिसका मॉडल है हाइड्रा 10 जो कि अभी मिल जाता है 2599 में। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं एंड देखते हैं इस कीबोर्ड में हमें क्या क्या फीचर्स देखने में मिलते हैं। तो दोस्तों ये मैंने परचेज किया है अमेजोन से जस्ट 1999 में, जबकि अभी इसका प्राइस है 2599। बट जब मैंने इसे परचेज किया यानी जून 22 को, तो उस दिन ये मुझे मिला डील प्राइस में। तो चलिए दोस्तों ज्यादा बातें ना करते हुए जल्दी से इस बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं। एंड अनबॉक्सिंग से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमें इस बॉक्स पे क्या क्या लिखा देखने में मिल जाता है। तो बॉक्स के ऊपर सबसे पहले हमें इस कीबोर्ड की पिक देखने में मिल जाती है। उसके ऊपर दी है पोर्ट्रॉनिक्स की ब्रांडिंग एंड दूसरी तरफ दिया है इसका मॉडल नंबर। RGB बैकलाइट यहाँ पे मेंशन है और दूसरी तरफ रेड स्विचेस को मार्क किया गया है, यानी इसमें हमें रेड की स्विचेस देखने में मिल जाते हैं। बॉक्स के बैक साइड पे अगर देखें तो हमें इसका मॉडल नंबर जो कि है हाइड्रा 10 POR 1607 लिखा हुआ मिल जाता है। एंड इसका कलर जो कि व्हाइट प्लस रेड है। एंड इसकी वारंटी जो कि हमें 1 ईयर देखने में मिल जाती है। एंड फाइनली इसका MRP जो कि हमें यहाँ 9999 यानी कि 10,000 रुपये से 1 रुपया कम देखने में मिल जाता है। तो दोस्तों बस ये थी इसकी स्पेसिफिकेशंस जो इसके बॉक्स पे मेंशन है। तो दोस्तों जब बॉक्स को ओपन करते हैं तो सबसे पहले हमें देखने में मिलती है इसकी USB केबल जो कि है C टाइप से USB-A केबल। उसके बाद हमें मिल जाता है हमारा मेन प्रोडक्ट यानी कि कीबोर्ड, जिसे एक पेपर में अच्छे से रैप किया गया है। उसके बाद हमें मिल जाती है इसकी यूजर मैनुअल एंड उसके बाद हमें मिल जाता है इसका वारंटी रजिस्ट्रेशन कार्ड। तो दोस्तों पोर्ट्रॉनिक्स हाइड्रा 10 एक कॉम्पैक्ट 10 कीलेस मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसकी लेंथ हमें 10 सेंटीमीटर एंड ब्रेड्थ हमें 30 सेंटीमीटर देखने में मिल जाती है। एंड अगर इसके वेट की बात करें तो दोस्तों नियर अबाउट 700 ग्राम से इसका वेट है। तो दोस्तों मैं ये कहूँगा कि हमारा ये कीबोर्ड लाइट वेट तो बिल्कुल भी नहीं है। अब इसके बाद अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो टोटली प्लास्टिक बिल्ड में हमें ये मिल जाता है और इस तरह या किसी भी तरह से मोड़ने से इसमें बिल्कुल भी फ्लेक्स नहीं आता है। और बाकी 60% कीबोर्ड्स की बजाय इसमें हमें डेडिकेटेड एरो कीज देखने में मिल जाते हैं जो कि बाकी 60% कीबोर्ड्स में हमें नहीं मिलते हैं। कीबोर्ड की बैक साइड पर अगर देखें तो इसका पावर बटन एंड इसकी 2.4G डोंगल हमें मिल जाते हैं। एंड इसका छोटा सा ड्रॉबैक ये है कि इसके नीचे की तरफ हमें इसके कोई भी स्टैंड्स देखने में नहीं मिलते हैं, जिससे इस कीबोर्ड को थोड़ा सा एलिवेट किया जा सके। दोस्तों अगर इस कीबोर्ड के ऊपर की तरफ देखें तो इसका Type-C पोर्ट हमें वहाँ देखने में मिल जाता है, जिसमें वायर लगा के हम इसकी बैटरी चार्ज कर सकते हैं। एंड इवन बैटरी चार्ज करते वक्त हम इसे यूज भी कर सकते हैं, यानी बैटरी चार्ज करते वक्त जब आपके कीबोर्ड की बैटरी चार्ज हो रही है तो आप इसे 2.4G डोंगल के साथ यूज भी कर सकते हैं। और अगर इस कीबोर्ड के बॉटम की तरफ देखें तो वहाँ हमें पोर्ट्रॉनिक्स की ब्रांडिंग रेड कलर में देखने में मिल जाती है। दोस्तों अब बारी है इसके फीचर्स के बारे में बात करने की। तो दोस्तों ये कीबोर्ड आता है 20 प्री डिफाइंड RGB इफेक्ट्स के साथ। और दोस्तों ये एक वायरलेस कीबोर्ड है, यानी इसे हम 2.4G डोंगल के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। एंड इवन इसमें हमें ब्लूटूथ 5.0 भी मिल जाता है, जिसकी हेल्प से इसे 3 अलग अलग डिवाइसेस के साथ कनेक्ट किया जा सकता है। यानी इसमें हमें टोटल 4 कनेक्टिविटी ऑप्शंस देखने में मिल जाती हैं। फर्स्ट डिवाइस आप 2.4G डोंगल के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ डिवाइस ब्लूटूथ की हेल्प के साथ इसके साथ कनेक्ट किए जा सकते हैं। USB एंड वायर्ड कनेक्शन तो आप इजीली कर ही सकते हैं, बट अगर आपको इसे किसी और डिवाइस यानी लैपटॉप या मोबाइल के साथ कनेक्ट करना है तो सबसे पहले आपको Function+P की दबाना है। इससे कीबोर्ड डिस्कवरी मोड में आ जाएगा। देन इसके बाद आप Function+Q दबा के इसे फर्स्ट डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। एंड इसके बाद Function+W दबा के सेकेंड डिवाइस के साथ एंड Function+E दबा के थर्ड डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। एंड सेम ही की कॉम्बिनेशन से आप इन डिवाइसेस में स्विच भी कर सकते हैं। मेरे केस में मेरे पास लैपटॉप, PC एंड मोबाइल है। इन तीनों स्विचेस को FN की के साथ दबा के मैं इन डिवाइसेस में स्विच कर सकता हूँ। एंड अभी आपको करके भी दिखाता हूँ।
कीबोर्ड में गेम्स खेलते वक्त आपको लेटेंसी बिल्कुल ही कम मिलने वाली है। लेटेंसी इतनी कम है कि गेम्स खेलते वक्त आपको बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा। और दोस्तों इस कीबोर्ड में हमें ब्लूटूथ रेंज अप टू 10 मीटर्स मिल जाती है, यानी आप इसे आसानी से अपने पीसी से दूर रख के या अपने लैपटॉप से दूर रख के भी यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों इस कीबोर्ड का नेक्स्ट फीचर हमें बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। जब आप इसे यूज़ कर रहे हैं, चाहे तो गेम खेलने के लिए, चाहे ऑफिस वर्क के लिए, एंड बीच में इसकी बैटरी डाउन हो जाती है, तो दोस्तों इस कीबोर्ड को इवनली चार्ज करते वक्त भी आप यूज़ कर सकते हैं। वो चाहे आप उस वायर के थ्रू जिससे ये चार्ज हो रहा है, या फिर सेकेंड ऑप्शन इसे वायरलेसली भी यूज़ कर सकते हैं। अब अगर इसके की कैप्स की बात करें तो ये हमें प्रीमियम प्लास्टिक बिल्ड में मिल जाते हैं, एंड जो इसके की कैप्स पे लेटर या फॉन्ट्स हैं वो भी हमें बिल्कुल क्लीन विजिबिलिटी में मिल जाते हैं। इसमें जो स्विचेस हमें मिलते हैं अनफॉर्चुनेटली वो स्वैपेबल तो नहीं है, पीसीबी के साथ सोल्डर्ड हैं। इस कीबोर्ड में हमें रेड स्विचेस देखने में मिलते हैं जो कि जिक्सन ब्रांड की तरफ से आते हैं। एंड दोस्तों आपको तो ये पता ही होगा, सबसे ज़्यादा साउंड करने वाले ब्लू स्विचेस होते हैं, उनसे कम साउंड करने वाले रेड, और सबसे कम साउंड प्रोड्यूस करने वाले ब्राउन स्विचेस होते हैं। तो इस कीबोर्ड में हमें रेड स्विचेस मिलते हैं जो कि रेडलिंग साउंड ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं करते। और दोस्तों अगर इसके कीज़ को चेक करें तो ये बिल्कुल भी वॉबल नहीं करते हैं, और जब हम इसके कीज़ को दबाते हैं तो एक्सट्रीमली प्रीमियम कीबोर्ड की फीलिंग ये हमें देता है। और दोस्तों ये कीबोर्ड फुल एंटी घोस्टिंग सपोर्ट करता है, वो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी इसके बाद इस कीबोर्ड के कीज़ का साउंड टेस्ट करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके बाद इसमें जो हमें इसके 20 प्री डिफाइंड RGB इफेक्ट्स मिल जाते हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इन्हें चलाने के लिए हमें फंक्शन एंड बैकस्लैश की का यूज़ करना है। अब इसके बाद आपने जो भी पैटर्न सेट किया है तो इसमें अगर आपको डिफरेंट कलर्स में स्विच करना है तो इसे आप FN प्लस एंटर की दबा के कर सकते हैं। अब इसके बाद RGB लाइट्स को अगर आपको कम या ज़्यादा करना है तो FN प्लस अप एंड डाउन एरो की से आप RGB लाइट्स को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद FN प्लस लेफ्ट एंड राइट एरो की से आप RGB की स्पीड कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एंड अगर आप RGB को टर्न ऑफ करना चाहते हैं तो आपको जस्ट FN प्लस X की को दबा देना है, इससे RGB कम्प्लीटली ऑफ हो जाएगी। अगर इस कीबोर्ड के ऊपर वाली रो को आपको फंक्शन कीज एंड न्यूमेरिक कीज के बीच में स्विच करना है तो आपको जस्ट FN प्लस लेफ्ट कंट्रोल प्रेस कर देना है। एंड सबसे ज़रूरी फीचर जो कि गेमर्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है वो है विंडोज़ की को लॉक करना। तो विंडोज़ की को लॉक करने के लिए आपको जस्ट FN प्लस विंडोज़ की को प्रेस कर देना है, इससे कीबोर्ड की विंडोज़ की लॉक हो जाती है। वरना गेम्स चलाते वक्त गलती से विंडोज़ की दब जाए तो हमारी गेम मिनिमाइज हो जाती है, जो कि बहुत ही अनोइंग होता है। और दोस्तों अगर इसके नेक्स्ट फीचर की बात करें तो जब हम इसमें कोई भी काम नहीं कर रहे होते हैं तो इसकी RGB ऑटोमेटिकली 1 मिनट बाद ऑफ हो जाती है, जो कि इसकी बैटरी सेवर का काम करती है। एंड इन सब के बाद जब आप इसे चार्ज लगाते हैं तो इसकी ब्लू लाइट ऑन हो जाती है, एंड जब ये फुली चार्ज हो जाता है तो इसकी RGB लाइट ग्रीन में कन्वर्ट हो जाती है। एंड इसके बाद अगर फाइनल कंक्लूजन की बात करें तो जो लोग रेड की स्विचेस के साथ डिसेंट प्राइस पे कीबोर्ड चाहते हैं जो कि लाइट हो एंड कहीं भी कैरी करना आसान हो, इवनली जिसे आप ऑफिस में भी यूज कर सकें, एंड आपको कोडिंग एंड प्रोग्रामिंग के लिए डिसेंट कीबोर्ड चाहिए जो कि ज्यादा साउंड ना करता हो, एंड कीबोर्ड में हमें डिसेंट RGB मिल जाए, एंड आपको एक ऐसा कीबोर्ड चाहिए जो आपकी मल्टी डिवाइसेस के साथ कनेक्ट हो जाए, तो ये कीबोर्ड बिल्कुल ही आपके लिए है। और दोस्तों अगर आप इस कीबोर्ड को खरीदना चाहते हैं तो इसका बेस्ट बाय लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बट अगर आप अपने कीबोर्ड के साथ सॉफ्टवेयर सपोर्ट चाहते हैं एंड आपको अपने कीबोर्ड में ज़्यादा कस्टमाइजेशन की ऑप्शन चाहिए तो ये कीबोर्ड आपके लिए बिल्कुल नहीं है। तो बस दोस्तों ये था मेरा रिव्यू एंड फाइनल कंक्लूजन पोर्ट्रोनिक साइडर 10 कीबोर्ड के बारे में। तो बस यही था मेरा वीडियो, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।